बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम ज़फ़र इकबाल आपके साथ एक ऐसा नुस्खा शेयर कर रहा हूँ जो ख़ास करके बच्चों के लिए काली कांसी के बारे में है, जिसके बारे में लोग काफ़ी परेशान वाले दिन परेशान थे, उनके बारे में है। ये लौंग है, ये लौंग 5 ग्राम, ये 5 ग्राम लौंग ले ले और 5 ग्राम दालचीनी ले ले। इनको बारीक पीस ले। शहद ले ले, शर्त ये हो कि शहद खालिस होनी चाहिए। और ये 5 ग्राम लौंग और 5 दालचीनी को बारीक पीस ले और इस शहद में डाल ले और बच्चे को 2 दिन में 2-3 दफ़ा इनको छाटा करें। इंशाल्लाह काली कांसी के लिए बेहतरीन नुस्खा है। कुछ ही दिनों के बाद काली कांसी ख़त्म हो जाएगी।